हेलो एवरीवन, तो ये आज का जो हमारा वीडियो है दैट इज अंडर द कैटेगरी ऑफ क्यूरियो डीआईवाई और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा छोटा सा टॉय जैसा बच्चों के लिए हम लोग बनाने वाले हैं. एंड दिस इज स्पेसिफिकली अ वेरी वेरी गुड एक्टिविटी फॉर प्री स्कूलर्स, यानी जो बच्चे प्री स्कूल में जाते हैं उन लोग के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है. एंड द कंसेप्ट इज अबाउट बैलेंसिंग. सो इट इज सिंपली इफ यू गिव एन एग्जाम्पल, द वे वी आर स्टैंडिंग राइट नाउ अवर बॉडी इज प्रीटी मच बैलेंस्ड बिकॉज वी आर स्टैंडिंग विद यू नो अप्रोप्रिएटली विद बोथ ऑफ अवर लेग्स. अगर हम लोग एक लेग से अगर खड़े रहने का ट्राई करेंगे तो क्या होगा, बच्चों को करके दिखाइए. बच्चों को भी बोले करेंगे लेट अस ट्राई टू स्टैंड ऑन अवर वन ऑफ अवर लेग एंड सी हाउ लॉन्ग वी आर एबल टू स्टैंड इट. वी वोंट बी एबल टू स्टैंड फॉर सो लॉन्ग बिकॉज वी आर नॉट बैलेंस्ड राइट नाउ. एंड देन मे बी इन फ्यू मिनट्स हमारा जो लेग है वो नीचे गिर जाएगा. ये ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हमारा बॉडी था वो बैलेंस नहीं था. वैसे ही जब बच्चे साइकिलिंग सीखते हैं तब हम दोनों साइड जो साइकिल के जो दोनों साइड व्हील होते हैं वहां हम लोग साइड व्हील्स लगाते हैं. वो साइड व्हील्स क्यों लगाते हैं, बिकॉज बच्चों को सपोर्ट मिल पाए और वो नीचे गिर ना जाए. अगर उसमें से एक साइड व्हील अगर निकाल लेंगे तो क्या होगा, ये क्वेश्चन आप बच्चों को पूछिए. एंड ट्राई टू पोस्ट दिस आंसर द कमेंट इन द कमेंट सेक्शन एंड लेट अस ऑल्सो सी वॉट द चिल्ड्रन आर एबल टू आंसर इट एंड वॉट आर देयर फाइंडिंग्स बेसिकली. तो आज का हमारा जो एक्टिविटी है उसमें हम लोग बैलेंसिंग रोबोट, व्हिच इज एक्चुअली वन ऑफ अवर डीआईवाई किट बैलेंसिंग रोबोट, उसके ऊपर है ये पूरा एक्टिविटी. एंड इफ यू लुक एट द मटेरियल्स दैट वी हैव लाइक दिस रोबोट कटआउट व्हिच इज यू नो वन इज ऑफ प्लास्टिक शीट एंड देन वन अनदर इज ऑफ पेपर शीट, देन वी हैव सम स्केच पेन्स, देन वी हैव मार्बल्स टू गिव सम वेट, देन वी हैव अ सेलो टेप, सिंगल साइड सेलो टेप, a two-side tip, this all are the materials that we would need. सबसे पहले हम बच्चों को बोलेंगे ये आप अपने हिसाब से, you can tell them color this rock, robot out beautifully as you want. And give them you know options of colors on their own. Let them color the way they want. Do not stop them. Do not tell them this is how you should do it. Let them color this robot out very nicely on their own. I will also try to color it out some of the sections because considering the time that we have for the video, I will you know quickly color it out some of the sections and I will try to make this robot look beautiful. You can tell children to decorate this very nicely as they want, and this will definitely you know engage them. And this is all about you know enhancing their creativity. Coloring art is all about enhancing their creativity, so let them color it out the way they want. And at least they will take around 10 to 15 minutes to color this out very nicely. And after the coloring is done, what we need to simply do is, we will be simply sticking this part of the robot on this plastic sheet that we have. So exactly just like this is what we are going to stick it up. Okay. So to stick them together, we will have to use some part of two-side tape. So there are four places we will be applying this tape. So one is here, okay. All this you can you know be with child and do it. So it's not that you know I mean you have to leave it up to them, but just be with child and guide them, and I'm sure they'll be able to do it so nicely with just little guidance provided to them. They will be doing this very nicely. So these are the sections you know where I'm actually putting the tape. I'll also show it to you like this. 1, 2, 3, and 4. There are four places I have applied two-side tape. And after that, I'm just gonna simply peel this yellow part from the tape. And after I peel this out, what I simply need to do is, I will be sticking the colored robot, which we just colored it out, right? I am not very good in coloring, so I've just tried a little bit of coloring, but I'm sure kids are so creative. And then simply we'll stick this up exactly like this. You will match the shape and stick them together like this. So this is how it looks. Right, and kids are very much fascinated you know with robots, so I'm sure they would love this as a character. And once the coloring and things like that is done, we ask them that can you try to balance this robot on your finger. Ask this question to children and see what they answer and let them try. So if I put this robot on the finger right now, so it's kind of falling down, see, it is falling down. So what
is missing is what we should ask a child. कि अब इसमें हम क्या कर सकते हैं कि रोबोट जो है वो नीचे ना गिरे. So if you see, you ask them some possible materials which are given in the kit. Ask them, can we use this? Can we stick this somewhere? And can we balance the robot? Is what the question that you should ask a child. You apply this somewhere. You ask them, question them. कहाँ पर लगाएंगे हम लोग कि ये रोबोट गिरे नहीं? इसको वेट देना पड़ेगा हमें. तो अगर मैं आपको सिंपल एक एग्जांपल दूं, बहुत बार जब हम रोड साइड पे चलते हैं, एक लड़की होती है, छोटी सी लड़की, वो रस्सी के ऊपर चलती है. जब वो रस्सी के ऊपर चलती है तो वो लंबी सी हैवी एक स्टिक कैरी करती है. वो ये हैवी स्टिक इसलिए कैरी करती है ताकि उसका वेट काफी कम है और उसको वो रस्सी पर बने रहने के लिए शी नीड्स टू हैव सम गुड अमाउंट ऑफ वेट. सो विद द हेल्प ऑफ द स्टिक शी विल बी एबल टू स्टे ऑन द रोप. एंड इफ यू ऑब्जर्व दैट द स्टिक इज इक्वली डिवाइडेड बोथ द साइड, अगर एक साइड स्टिक लंबी होगी और एक साइड स्टिक छोटी होगी, तो अगेन देयर आर चांसेस देयर इन वेरिन शी माइट फॉल डाउन. सो हियर ऑल्सो वी विल ट्राई टू यू आस्क देम दिस क्वेश्चन. बच्चों को पूछे कहां लगाएंगे इसको. अब दे विल मे हैव यू नो सम अदर प्रेडिक्शंस, यहां लगाओ यहां लगाओ. एंड मे बी आफ्टर सम और सच अदर डिस्कशन वी विल बी आई बी टेलिंग यू वेयर एग्जैक्टली टू स्टिक इट टू बैलेंस दिस आउट. तो ये जो हमारे रोबोट की जो हैंड है, ये हैंड पार्ट है, वहां पर हम टू साइड टेप से मार्बल्स को लगाएंगे. नाउ नॉट नेसेसरी यू टू यूज मार्बल्स ऑल्सो, देन द किट मार्बल्स आर गिवन. बट आप इसको स्टोन से भी ट्राई कर सकते हैं, टॉफीज ले लीजिए, टॉफी से भी ट्राई कर सकते हैं. ऐसी कोई भी चीज, इरेजर है, ऐसी कोई भी चीज जो आपके आसपास पड़ी है, उसका यूज करके हम इसको बैलेंस कर सकते हैं. तो सिंपली अभी मैं टू साइड टेप को लगा दिया मैंने. नाउ जस्ट आई एम पीलिंग दिस आउट एंड नाउ आई विल बी अप्लाइंग दिस मार्बल्स ऑन द बैक साइड, पीछे की तरफ ऐसे. अगर आपकी टू साइड टेप लगाने से मार्बल्स अगर वहां पे स्टे नहीं कर रहे हैं, तो आप सिंगल साइड टेप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ऐसे करके एक और टेपिंग भी गिला सकते हैं ताकि मार्बल जो है आपके अच्छे से स्टिक हो जाए. अब हम लोग ट्राई करते हैं कि ये बैलेंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है. सो फॉर इट्स कमिंग आउट, सो व्हाट आई विल डू इज आई विल बी अप्लाइंग, बिकॉज राइट नाउ लाइक इन हियर इन अवर सिटी एटमोस्फियर इज लिटल मॉइस्ट, तो टू साइड टेप जो है वो स्मूथ चीजों को अच्छे से नहीं चिपकते. तो मैं सिंगल साइड टेप का यूज करूंगा. And here is where you know I'm going to apply it very nicely and very tightly. But this is going to be magical for children. बच्चों के लिए काफी interesting हो जाएगा कि robot पहले balance तो नहीं हो रहा था, but कुछ weight देने से robot जो है वो balance हो रहा है. तो देखते हैं कि इसका output जो है वो. देखिए मैंने single side tape से marble को अच्छे से लगा दिया है. अब देखिए जरा, अब हम देखते हैं कि ये balance हो रहा है कि नहीं हो रहा है. तो दिस इज गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग फॉर चिल्ड्रन. पहले हम लोग कर रहे थे फिंगर पे बैलेंस तो वो नीचे गिर रहा था. अब ट्राई करते हैं और देखें कि ये बैलेंस हो रहा है. अगर आप हिले ऐसे तो भी वो नीचे नहीं गिर रहा, बिकॉज वी हैव प्लेस्ड वेट इक्वली बोथ द साइड्स. दोनों जगह हमने इक्वल वेट्स हमने रखा है. सो इक्वल वेट्स बोथ द साइड बैलेंसेस थिंग्स. वैसे हमारे ब्लैक्स भी देखो, दे आर लाइक इक्वली अलाइंड. वैसे ये रोबोट में भी हमने इक्वल वेट्स रखे हैं, उसकी वजह से ये रोबोट बैलेंस हो गया है. आप इसको बहुत ही अलग अलग तरीके से ट्राई कर सकते हैं. यू कैन टेल चिल्ड्रन दैट यू जंप अलोंग विद दिस रोबोट एंड सी व्हाट इज हैपनिंग. सो वी जंप इट, यू सी नथिंग हैपेंस. सी वी जंप इट एंड स्टिल द रोबोट स्टेज देयर. यू कैन टर्न दिस लाइक दिस, गोल गोल घूमे तो भी देखो कुछ नहीं होगा, इट स्टेज एज इट इज. सो दैट्स द ब्यूटी ऑफ यू नो बैलेंसिंग. इक्वल वेट्स बोथ द साइड्स बैलेंस इज द रोबोट. आप इसको कुछ अलग अलग जगह पे रख भी सकते हैं. जैसे ये मैंने स्केच पेन है मेरे पास, उसके ऊपर मैंने रख दिया तो ये यहां पर भी बैलेंस हो गया. देखें आप अलग अलग जगह पर रखने का ट्राई कीजिए, इट विल एक्चुअली बैलेंस वेरी नाइसली. सी राइट, सो लाइक दैट ट्राई टू एक्सप्लोर विथ डिफरेंट यू नो प्लेसेस, वहां पर रखें और देखिए रोबोट बैलेंस होता है कि नहीं होता है. सो हियर इक्वल वेट्स बोथ द साइड्स बैलेंस इज द रोबोट. सो दिस इज हैव वी हैव द एक्टिविटी अबाउट बैलेंसिंग रोबोट which you should try it out with your children. And do share your views in our comment section. And do not miss to subscribe our YouTube channel. And you keep on getting such beautiful videos from our side all the time. And thank you so much.